भारत के चंद्रयान-3 की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग को दुनिया सलाम कर रही है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ESA की तरफ से भी भारत को बधाई दी गई। अब इस एजेंसी के वैज्ञानिकों ने बताया है कि चंद्रयान-3 का लैंडर विक्रम धरती पर उसके स्टेशन के साथ कम्युनिकेट कर रहा है। चंद्रयान-3 के मिशन में ESA भी शामिल थी। उसकी तरफ से मिशन के लिए अंतरिक्ष में जरूरी गहन संचार के लिए मदद दी जा रही है। चंद्रयान-3 की लैंडिंग के बाद एजेंसी ने भी भारत को इस सफलता के लिए बधाई दी थी। रेडियो एस्ट्रोनॉमर स्कॉट टिली ने एक ऑडियो अपने ट्विटर हैंडल पर पोस्ट किया है। इस ऑडियो के साथ ही उन्होंने बताया कि विक्रम लैंडर किस तरह से कम्युनिकेट कर रहा है। उन्होंने लिखा, ESA का कोरो ग्राउंड स्टेशन इस समय विक्रम लैंडर के साथ कम्युनिकेट कर रहा है। मैं अपने पेड़ों के जरिए से लूनर सिग्नल पेश कर रहा हूँ। विक्रम का सिग्नल मेरे पेड़ों की वजह से काफी कमजोर भी हो गया, लेकिन फिर भी काफी दूर से आ रहा है। कोरो जो फ्रेंच गुयाना में है, ESA का ये अहम स्टेशन है। चंद्रयान-3 मिशन के लिए ESA ने फ्रेंच गुयाना में अपने कोरो स्टेशन और UK में गोनहुली अर्थ स्टेशन लिमिटेड से लगातार कोऑर्डिनेट कर रहा है। ये स्टेशन नासा के डीप स्पेस नेटवर्क और इसरो के स्टेशनों के लिए सपोर्ट मुहैया कराते हैं। ऑस्ट्रेलिया के न्यू नॉर्सिया में ESA के 35 मीटर एंटीना ने लैंडिंग के दौरान एडिशनल ट्रैकिंग सपोर्ट दिया। यह इसरो के अपने ग्राउंड स्टेशन के लिए बैकअप के रूप में काम करता है। न्यू नॉर्सिया का इसरो स्टेशन की तरह चंद्रयान-3 लैंडर से अहम सिग्नल मिले थे। इस सिग्नल की मदद से इसके स्वास्थ्य, जगह और इसकी स्ट्रेटेजी के बारे में जानकारी मिली। जैसे ही विक्रम लैंडर ने चांद के साउथ पोल पर टचडाउन किया, ESA की तरफ से भारत और इसरो के लिए मैसेज आया। ESA ने कहा, इस ऐतिहासिक लैंडिंग के लिए इसरो को बधाई। ESA को चंद्रयान-3 मिशन के समर्थन करने पर गर्व है। हमारे ग्राउंड स्टेशन ESA के अपने अंतर्राष्ट्रीय साझेदारों के समर्थन का एक मुख्य तत्व है और हमें खुशी है कि इस गतिविधि के साथ हम इसरो और भारत के साथ ESA के संबंधों को और मजबूत कर रहे हैं। यह बधाई संदेश के जर्मनी के डॉर्म स्टेट में ESA के ESOC मिशन ऑपरेशन सेंटर के डायरेक्टर रॉल्फ डेसिंग की तरफ से भेजा गया था। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट। मामा दूर के, लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के।